হ্যালো ফ্রেন্ডস, গুড মর্নিং, ওয়েলকাম টু এডুবি কেস, মাইসেল বিকাশ। তো আমরা এই যে সিরিজ ওয়ান ম্যাথমেটিক্স চালিছি এটা হচ্ছে তার পার্ট সিক্স, আর আজির এই পার্ট সিক্স আমরা ডিসকশন করবা ক্যালকুলাস অফ ওয়ান ভেরিয়েবল। আপনার ওএসএস টিটি সিলেবস যে অছি ক্যালকুলাস অফ ওয়ান ভেরিয়েবল যেউথিনে কি দুই মার্ক আছে তার বিষয়ে আমি এই ডিসকশন করবা। তবে চলুন তো ডেলি নকে ডিসকশন করবা। তো ফার্স্ট আমি যদি দেখিবা ক্যালকুলাস ইন ওয়ান ভেরিয়েবল যে অছি এতে কোন সব সিলেবসে আছে, প্রথমে আছে লিমিট, তারপরে আছে কন্টিনিউটি, তারপরে ডেরিভেটিভ, তারপরে আছে ট্যাঞ্জেন্ট, তারপরে নর্মাল, তারপরে ইনক্রিজিং অ্যান্ড ডিক্রিজিং ফাংশন। তো এতে লিমিট ও কন্টিনিউটি আছে, তারপরে ডেরিভেটিভ আছে, এটা হচ্ছে এই যে তিনটি আছে ট্যাঞ্জেন্ট, নর্মাল, ইনক্রিজিং অ্যান্ড ডিক্রিজিং ফাংশন, এটা হচ্ছে অ্যাপ্লিকেশন অফ ডেরিভেটিভ, অ্যাপ্লিকেশন অফ ডেরিভেটিভ। তো এই যে এতিকি সিলেবস আছে, এতিকি সিলেবসের কত মার্ক আছে না দুই মার্ক আছে, দুইটি কোশ্চেন আছে ইচ অফ কেভিং ওয়ান মার্ক। তো প্রথমে আমি ডিসকশন করিবা লিমিট বিষয়ে। তো লিমিট কইলে কোন প্রথমে আমি দেখিবা, তো লিমিট বুঝিবা পাই আমি বলবা গোটে ফাংশন নবা, মনে কর যে গোটে ফাংশন হচ্ছে f(x) -4 / x - 2। তো এই যে ফাংশনটি আছে এতে ফাংশন ভ্যালু 0 কত বেলা আসবে যেতে বেলা আমি 2 পুট দেব। যদি মনে কর যে লেট x = 2, x = 2 যেতে বেলা হলে এটা কোন হবে ফাংশনটি x² - 2 স্কয়ার = 4 - 4 = 0, আর x = 2 হলে 2 - 2 = 0, তো এটা হবে 0/0, দ্যাট ইজ 0। তো 2 x এর ভ্যালু 2 পাই ভ্যালু কি দেখিবে 0। তো ইয়া পরে আমি যদি দেখিবা x এর ভ্যালু যেতে বেলা কমি কমি যাব, fx এর ভ্যালু মধ্যে কমি কমি যাব, আর x এর ভ্যালু যেতে বেলা বড় বড় যাচ্ছে fx এর ভ্যালু কোন হচ্ছে fx এর ভ্যালু মধ্যে বড় বড় যাচ্ছে। তো আমি যদি লেফট হ্যান্ড সাইড রো মানে এই সাইড রো, এটা হচ্ছে লেফট সাইড, এটা হচ্ছে রাইট সাইড, তো লেফট সাইড আমি যদি ধীরে ধীরে বড় বড় আনি মানে x কো টিকে টিকে বড় বড় যদি আনিবা, যদি মাইনাস করতেল করতেল যাওয়া তাহলে তার ভ্যালুটি কোন হয়ে যাচ্ছে মানে 4 এর পাখা পাখি আসি হচ্ছে, মানে লেফট সাইড আমি যদি রাইট সাইড কো এপটো এপটো যদি যাওয়া 2, x এর ভ্যালু যেতে গেলে আমি কম রো বেশি কো যাচ্ছে মানে লেফট রো যাচ্ছে 2 পর্যন্ত, তো কোন হচ্ছে fx এর ভ্যালু বডি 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 কেটে যাচ্ছে 4 পাখা পাখি হচ্ছে, কিন্তু 4 হবে 4 পর্যন্ত গেলে কোন হচ্ছে সেটা 0 হয়ে যাচ্ছে, 2 গেলে 0 হয়ে যাচ্ছে, 4 পাখা পাখি যাচ্ছে মানে টেন্ডিং টুয়ার্ড দি ফোর্স মানে 4 আড়কু যাচ্ছে, যেতেবেলে x এর ভ্যালু 2 আড়কু যাচ্ছে তো fx এর ভ্যালু কত আড়কু যাচ্ছে পুরাড় কই হইতা সেমতি কোন হচ্ছে এপটে আমি যদি দেখিবা যদি x এর ভ্যালু 2 থারু বডি বডি যাচ্ছে তাহলে fx এর ভ্যালু কোন হচ্ছে না 4 থারু সেটা মধ্যে বডি বডি যাচ্ছে। সেমতি আমি রাইট হ্যান্ড সাইড যদি দেখিবা যেতেবেলে রাইট হ্যান্ড সাইড আমি ধীরে ধীরে x এর ভ্যালু কো কমে কমে আনছি মানে 2.3 2.2 2.1 2.01 যেতেবেলে আমি x এর ভ্যালু কো ধীরে ধীরে কমে কমে আনছি রাইট হ্যান্ড সাইড কো কমে কমে যেতেবেলে যাচ্ছে, তো fx এর ভ্যালু কোন হচ্ছে fx এর ভ্যালু মধ্যে কমে কমে যাচ্ছে ও চারি আড়কো যাচ্ছে মানে 4 আড়কো যাচ্ছে টেন্ডিং টুয়ার্ডস দি আর অ্যাপ্রোচ টুয়ার্ডস দি 4। তো তাকে আমি লিখি পারিবা কোন লিখি পারিবা আমি when x approach to 2 from left hand side যেতেবেলে x এর ভ্যালু 2 আর কো যাচ্ছে লেফট হ্যান্ড সাইড রু fx টেন্ডস টু লিমিট 4 মানে fx এর ভ্যালু কো পর্যন্ত যাচ্ছে 4 পর্যন্ত যাচ্ছে কিন্তু 4 আর বড় নেই, তো সেটা 4 পর্যন্ত বলে গেলে কোন হচ্ছে তার ভ্যালুটি 0 হয়ে যাচ্ছে। তো সেমতি তাকে আমি লিখি পারিবা কোন x টেন্ডস টু 2 ফ্রম লেফট হ্যান্ড সাইড আর LHL যাহা কো আমি কইছি লেফট হ্যান্ড লিমিট যাহা কো কো, তো কিমিতি লেখা যায় x টেন্ডস টু 2 ফ্রম লেফট হ্যান্ড সাইড, লেফট হ্যান্ড সাইড কো রিপ্রেজেন্ট করা যায় কোন না 2 নেগেটিভ। সেমতি রাইট হ্যান্ড সাইড আমি কোন লিখি পারিবা x টেন্ডস টু 2 পজিটিভ আর যাহা কো কইবা আমি RHL রাইট হ্যান্ড লিমিট বলি। তো এটা বেসিক জিনিস গুলো আপনার মনে জানি বর্ষে এটা প্লাস টু সায়েন্স আপনার সমস্ত পড়ি দেবে, তো বেসিক ডিসকশন করি মানে কাহিনি না বহুত ইলাবোরেট এই যে সিলাবসটি হচ্ছে এটা গোটে লম্বা টপিক, যদি ডিসকশন করে সেটা চলবনি, এটা বেসিক জিনিস গুলো। তো আমি যদি লিমিট অফ ফাংশন লিমিট কাহ কইবা তাকে রিপ্রেজেন্ট করা যায় কোন লিমিট x টেন্ডস টু a f x অফ ফাংশন অফ x, এটা হচ্ছে লিমিট লেখা যায়। তো লেফট হ্যান্ড ও রাইট হ্যান্ড লিমিট আমার কথা যদি দেখিলে সেটা কেমতি রিপ্রেজেন্ট করা যায় না লিমিট x টেন্ডস ফ্রম লেফট হ্যান্ড সাইড টু এফ এক্স, তাকে যদি আমি তার ভ্যালু কাড়িবা তাহলে কোন করেছে a মাইনাস এইচ, a মাইনাস এইচ করা যায় মানে যে ফাংশন কথা আমি বাহার করবো সেটা মাইনাস এইচ টি আমি কই দেবা। তো এর কেমতি ভ্যালু করা যায় তাহলে দেখিবা, তো মেথড ফর ফাইন্ডিং LHL এন্ড RHL এটা ইম্পর্টেন্ট, কাহিঁকি না RHL আর LHL লেফট হ্যান্ড লিমিট আর রাইট হ্যান্ড লিমিট বাহার করবা পাই কোশ্চেন আসি থাকে আপনার যে SST
क्वेश्चन से देखा डिस्कसन करवा तो प्रथम केमी बाहर करवा देखा तो जिते बारे तार आर एच एल बाहर करुचे कौन करवा प्रथम हमें एक्स जगह कौन करवा एक्स प्लस एच पुट करवा और जब तार आर एच एल बाहर करवा मैंने लेफ्ट हैंड लिमिट जो बाहर करवा से जगह आम कौन करवा एक्स माइनस एच पुट करवा एक्स जगह आम कौन करवा एक्स देन रिप्लेस दि एक्स बाय ए एक्स जगह क्या रिप्लेस करवा ए को रिप्लेस करवा लास्ट आम कौन करवा एच रैल्यू टी कर देखा एग्जांपल हेल्प नहीं देखा कि बाहर करा हुए मन कराचा गोटे फंक्शन देखिए एफ एक्स इज इक्वल टू मॉड ऑफ एक्स माइनस फोर डिवाइडेड बाय एक्स माइनस फोर व्वेन एक्स इज नॉट इज इक्वल टू फोर आ जीरो के बेले हुए व्वेन एक्स इज इक्वल टू फोर एट एक्स इज इक्वल टू फोर यार एल एच एल और आर एच एल आम बाहर करवा तो एल एच एल आर एच एल केमी बाहर कराए ना प्रथम कौन कराए एल एच एल आर एच एल बाहर करने देखा लिमिट एक्स टेन्स टू फोर मान दे एट फोर दे मैंने फोर माइनस एटा हो लेफ्ट हैंड लिमिट फर एल एच एल एटा होल एच एल प्रथम बाहर करवा प्लस एल कल फोर माइनस हम माइनस कौन हम ये एफ एक्स फंक्शन अफ एक्स आम कौन पढ़ते ना से जगह कौन पुट करवा हमें एक्स जगह कौन पुट करते एच रैल्यू पुट करते एच टेन्स टू जीरो और एफ एक्स जगह आम कौन करते फंक्शन अफ एक्स आम ये देखुचे कैसे देना फंक्शन अफ ए माइनस एच करते तो आम ए जगह ए के फोर फोर माइनस एच करवा तो यहाँ हूँ फोर मान फोर माइनस एच फंक्शन अफ फोर माइनस एच तापर कौन करते हमें देखा जिते बेले कौन हो एक्स रैल्यू फोर नुहे तार भैल्यू के यटा तो ये फंक्शन टी यूज हम ये इक्वेशन टी यूज हम तो आम कौन करवा लिमिट एच टेन्स टू जीरो एक्स आर के पुट करवा फोर माइनस एच फोर माइनस एच माइनस फोर डिवाइडेड बाय एक्स माइनस फोर यार भैल्यू के लिमिट एच टेन्स टू जीरो माइनस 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 एच मोड अफ माइनस एच बाय एटा के ना एक्स माइनस फोर सरी ये जगह एच एक्स सरी ये एक्स होते हम ना एक्स आम के बुट करे फोर माइनस एच तो ये माइनस माइनस कटिगला तले रहा के माइनस एच यार भैल्यू पुणी मोड थी कौन मोड रैल्यू पजिट होता पजिट हो तो एच बाय माइनस एच तो यार भैल्यू होगा लिमिट एच टेन्स टू जीरो माइनस वन तो तार भैल्यू के माइनस वन तो भैल्यू है लेफ्ट हैंड लिमिट भैल्यू है माइनस वन सेमती राइट हैंड लिमिट केमी बाहर करना लाइट राइट हैंड लिमिट बाहर करवा कौन करवा जो फोर माइनस एच अच्छी फोर माइनस एच जगह तार भैल्यू पुट करवा फोर प्लस एच तो फोर माइनस एच जगह कौन पुट करवा फोर प्लस एच पुट करवा राइट हैंड लिमिट बाहर से देखा फोर जगह केमी पुट कर सब बाहर करा सब देखा तो तापर बाहर करवा आर एच एल राइट हैंड लिमिट राइट हैंड लिमिट को कौन करा ना प्लस करा जाए तो हमें कौन करवा लिमिट एक्स टेन्स टू फोर प्लस और राइट हैंड साइड एफ एक्स यहाँ बाहर करवा बाहर करने कौन करवा लिमिट हमें कौन करवा एच टेन्स टू जीरो करवा एच टेन्स टू जीरो कले कौन हुए ना फंक्शन अफ कौन हम फोर प्लस एच और ए प्लस एच मन करा जी ए तो ये कौन हो प्लस एच होगा तो तार भैल्यू कह कौन करवा लिमिट एच टेन्स टू जीरो आम एफ एक्स कौन करते बेले फोर टू अधिका हो तार भैल्यू कौन हम यहाँ हम फोर हेल्ला जीरो हम कि पच्चीस दिन है यार भैल्यू ये जगह इम्प्लीमेंट हे इक्वेशन हम व्वेन एक्स इज नॉट इज इक्वल टू फोर तो फोर जो दिन है कौन करवा भैल्यू पुट करवा तो से जगह आम कौन करवा एक्स एक्स जगह पुट करवा आम फोर प्लस एच माइनस फोर डिवाइड मोड अफ फोर प्लस एच माइनस फोर डिवाइडेड बाय फोर प्लस एच माइनस फोर यार भैल्यू के लिमिट एच टेन्स टू जीरो मोड अफ एच डिवाइडेड बाय एच यार भैल्यू के लिमिट एच टेन्स टू जीरो एच बाय एच इज इक्वल टू वन दैट इज
वन तो यार वैल्यू कते हला वन हला तो आर एच एल कते हला वन हला आउ एल एच एल हला माइनस वन तो आर एच एल आउ एल एच एल दुईटा समान आसलानी एमती कढ़ा जाए कौन ना जो एल एच एल आर एच एल लेफ्ट हैंड लिमिट आउ राइट हैंड लिमिट कौन बल चुके प्रथम आम कौन कर एफ एक्स जगह कौन पुट कर एक्स ए प्लस एच मान ये लिमिटा जो लिमिट है से जगह प्लस एच करदे तार वैल्यूटी पुट करदेटा हो एच एल आदि माइनस करवा से कौन ना एल एच एल तापर देखिबा एथिरे केते गुडी थ्योरम अछि जो थिरे क्वेश्चन बारंबार आस्ते आउ जो जोटा ए पर्यंत जोटा पडि से बेसिक एथिरे केतेडी कोन अछि ना थ्योरम अछि से थिरे क्वेश्चन आस्ते त प्रथम थ्योरम थ्योरम रे कोन इफ एफ इज एन ऑड फंक्शन जति एफ होछि गुटे ऑड फंक्शन माने कर जो एफ एक्स होछि गुटे ऑड फंक्शन ताहेले लिमिट एक्स टेंड्स टू 0 एफ एक्स एग्जिट मन कर जो एटा एफेक्ट्स होची गुटे ऑड फंक्शन आउ एटा जदी एग्जिट कोची ताहेले यार लिमिट मस्ट बी जीरो हेतो त लिमिटटा निहाति भाबे जीरो हेतो एटा गुटे होची सेकंड थ्योरम कोन इफ एफ इज एन इवन फंक्शन जदी एफ होची गुटे इवन फंक्शन ताहेले लिमिट एक्स टेंड्स टू 0 एफएक्स फ्रॉम लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू लिमिट एक्स टेंड्स टू 0 फ्रॉम राइट हैंड साइड दैट मीन्स एल एच एल इज इक्वल टू आर एच एल हो जदि एफ हूँ गोटे इवन फंक्शन जदि मन कर एफ हूँ गोटे इवन फंक्शन ताल कौन हम तरह लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट सब बेले सामान हम यहाँ हूँ गोटे थ्योरम तापर आउ कौन अच्छी इम्पोर्टेन्ट थ्योरम कौन अच्छी इफ एन इज बिलंगस टू क्यू दे लिमिट x tends to a x to the power n minus a to the power n divided by x minus a is equal to n a to the power n minus 1 eta hocche gote important theorem eta kaha theorem na eta hocche derivative theorem ethu hocche derivative derivative formula eta jemti am bolle ethu hi derivative formula ta aschi to eta gote important theorem jodi n belongs to q ताहले लिमिट एक्स टेंड्स टू ए एक्स टू द पावर एन माइनस ए टू द पावर एन डिवाइडेड बाय एक्स माइनस ए इज इक्वल टू एन ए टू द पावर एन माइनस वन तो यहाँ पर कौन अच्छी ना जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन अच्छी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन तार लिमिट्स अच्छी ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स जहाँ को आम कहूँ और लिमिट्स ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन तो सेटा इंपोर्टेंट क्वेश्चन गत वर्ष से ही क्वेश्चन आसाला से ही क्वेश्चन रिपीटेडली आसी तो आम देखा ट्रिग्नोमेट्रिक लिमिट्स विषय तो हमें जहाँ भी देखा कौन करवा थीटा इज मेजर इन रेडियन थीटा को हमें मेजर करवा रेडियन रे जो थीटा रेडियन रे मेजर करवा ताहले कौन प्रथम थ्योरम गुटी कौन अच्छी ना लिमिट थीटा टेंड्स टू 0 साइन थीटा इज इक्वल टू 0 जो लिमिट थीटा टेंड्स टू 0 साइन थीटा हो तार वैल्यू कैसे हम 0 हम आउ गोटे सहित कौन अच्छी जो लिमिट एक्स टेंड्स टू 0 कॉस थीटा वैल्यू कैसे हम वन हम जमी आम कौन कर सैन 0 इज इक्वल टू 0 हुए कॉस 0 इज इक्वल टू 1 तो वैल्यू सहित यहाँ सामान सेकेंड थ्योरम कौन अच्छी यहाँ हूँ इंपोर्टेंट थ्योरम ये सेकेंड थ्योरम लिमिट थीटा टेंड्स टू 0 साइन थीटा बाय थीटा इज ऑलवेज 1 तो यहाँ हूँ गोटे इंपोर्टेंट थ्योरम गत वर्ष क्वेश्चन ये हिं आसी नंबर थ्योरम तीन नंबर थ्योरम कौन अच्छी लिमिट थीटा टेंड्स टू 0 टेन थीटा डिवाइडेड बाय थीटा इज इक्वल टू 1 यहाँ भी गोटे इंपोर्टेंट फर्मुला इज फर्मुला गुड़ाक सब आपने नोट कर दिखाँ मन रखिए क्वेश्चन ये डायरेक्ट आसी था तापर कौन अच्छी नेक्स्ट क्वेश्चन टी नेक्स्ट थ्योरम टी चार नंबर थ्योरम लिमिट थीटा टेंड्स टू ए साइन थीटा माइनस ए डिवाइडेड बाय थीटा माइनस ए इज इक्वल टू 1 तो यहाँ भी गोटे इंपोर्टेंट थ्योरम यार प्रोब्लम आम करवा यार प्रोब्लम आम करवा नेक्स्ट स्लाइड आम करवा अच्छी पांच नंबर थ्योरम कौन टेन रिमिट थीटा टेंड्स टू ए
tan theta minus a divided by theta minus a is equal to 1. तो जो जगह हमें देखो जे sin रो भी 1 होची आओ कोन होची tan रो भी 1 होची तापर आउट होची 6 नंबर थ्योरम टी कोन लिमिट x टेंड्स टू 0 1 माइनस cos थीटा डिवाइडेड बाय थीटा माइनस सॉरी डिवाइडेड बाय x इज इक्वल टू 0 एटा गुटे इम्पोर्टेंट ए जे छोटी थ्योरम होची छोटी थ्योरम रो नियाति भाव रे प्रति वर्ष गुटे क्वेश्चन आछी ए जो छोटी थ्योरम होची यार एप्लीकेशन रो क्वेश्चन आछी तो क्वेश्चन केमते आछी क्वेश्चन कोन आछी ना मन कर जो क्वेश्चन थिवो इवैल्यूएट इवैल्यूएट लिमिट x टेंड्स टू 0 sin 3x by x या को केमिति वैल्यू इवैल्यूएट करबे त हमें फार्मूला पड़ी छे कोन sin थीटा बाय थीटा लिमिट x टेंड्स टू 0 sin थीटा बाय थीटा थीटा टेंड्स टू 0 sin थीटा बाय थीटा इज इक्वल टू 1 बोले तो यार एप्लीकेशन करी करबा तो या को हम यदि केमिति हिसाब रे यदि 3x को दिबे थीटा जगह कोट आछि ना थीटा जगह रे अछि 3x तो हम 3x जगह कोन कर देबा एको मते 3x जदि कर देबा तले यार वैल्यू बाहर छि मत देखियो 3x सिमित करबा लिमिट x टेंड्स टू 0 3x कर बा हम तले गुटे 3 ऊपर गुटे 3 कर देबा तो 3 sin थीटा 3x बाय 3x तो एडा कोन हो जइबो 3 आउट प्लस 3 लिमिट x टेंड्स टू 0 sin 3x by 3x तो sin 3x by 3x से वैल्यू केते 3x by 3x से वैल्यू होची 1 तो यार की होची लिमिट एडा हिजबो 1 यार वैल्यू केते हिजबो ना 1 को फार्मूला हिसाब से ई फार्मूला हिसाब से ई फार्मूला हिसाब से कोन हिजबो यार वैल्यू हिजबो 1 थीटा टेंड्स टू 0 जदी होची तार वैल्यू हिजबो 1 तो यार वैल्यू केते होला 3 तो ई क्वेश्चन वैल्यू 3 तो सिमिति आउट इन द क्वेश्चन अस लिमिट x टेंड्स टू 0 sin 5x by 2x यार वैल्यू कते हो यार इ तोले 5x करबा अपन ऊपर हम 5 करबा आ यदि 2x अछि हम 2x करबा अपन कोन करबा ये 2 को हम भाग को ले जाबा जो 5 by 2 सेमिति यदि a by b अछि x b x अछि sin a x b x अछि कोन हो सेटा a by b हे छ sin a x b x तिन तार वैल्यू हे जो a by b जदि कोन अछि लिमिट x टेंड्स टू 0 sin ax by sin bx यार वैल्यू कते हो यार वैल्यू कते हो ax bx अछि माने कोन हो यार वैल्यू हो a by b वैल्यू हो जो a by तो गत वर्ष जो क्वेश्चन इस्तला एथि रो क्वेश्चन इस्तला sin थीटा रो क्वेश्चन मांगितला हम क्वेश्चन के डिस्कशन पर दो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ लिमिट 5x व्हाट इज द वैल्यू ऑफ लिमिट x tends to 0 sin 5x divided by x यार वैल्यू कितनी तो हम यानी देखिले कौन करबा 5 into करबा तो यार वैल्यू कते हिजबो 5 हिजबो तो 5 यार वैल्यू कते हो 5 तो एही क्वेश्चन टी गत वर्ष आसीदला ए भले क्वेश्चन ने सब वर्ष आसुची तो नेक्स्ट हम देखिबा कंटिन्युटी कंटिन्युटी में मध्ये क्वेश्चन नेस्ता सेटा डिस्कशन करबा कंटिन्युटी तो कंटिन्यूटी हम देखिबा कंटिन्यूटी ए फंक्शन इज सेट टू बी कंटीन्यूअस एट ए पॉइंट x इज इक्वल टू a माने गोटिए फंक्शन बी कंटीन्यूअस हम कहबा कि को जगह माने x इज इक्वल टू a माने ए पॉइंट सेटा कंटीन्यूअस हो केते बोले इफ इट्स डोमेन इफ द fx इज एग्जिट ता तीनोटी कंडीशन अछि से तीनोटी कंडीशन जदि से फुलफिल कोछि ता कोन कोन सेटा कोन हो से फंक्शन बी कंटीन्यूअस हे परबो को पॉइंट में जो पॉइंट में हम डिफाइन करू छै तो प्रथम कंडीशन अछि एफ एफ ए इज एग्जिस्ट माने सही पॉइंट रे तारो गोट फंक्शन हेतबो से फंक्शन दे सेटिस्फाई करतबा त सही पॉइंट रे दैट इज एफ इज फाइनाइट देन सेकंड कंडीशन वेरी वेरी इंपोर्टेंट लिमिट एक्स टेंड्स टू ए एफ एक्स इज फाइनाइट तो एटा फाइनाइट वैल्यू हेतबा त फाइनाइट वैल्यू हेतबा दैट मींस आर एच एल इज इक्वल टू एल एच एल
तो RHL इज इक्वल टू LHL लगा दे, राइट हैंड लिमिट इज इक्वल टू लेफ्ट हैंड लिमिट दुईटा समान होत वक्त नंबर कंडीशन थर्ड कंडीशन लिमिट x टेंड्स टू a फंक्शन ऑफ x इज फंक्शन ऑफ a दैट मींस RHL इज इक्वल टू LHL इज इक्वल टू f a तो ए कंडीशन जे दे सेटिस्फाई कला हम कहबा ता को से कंटीन्यूअस छ तो इथे मेन कोन होछ ना मेन कोन होछ RHL इज इक्वल टू LHL इज इक्वल टू फंक्शन ऑफ a माने सही पॉइंट जे दे सेम इक्वेशन दे सेटिस्फाई करतबा ता राइट हैंड लिमिट्स आउ लेफ्ट हैंड लिमिट तो वैल्यू सहित सेला जे समान होतबो ताले ता को हम कहबा कोन सेटा कंटीन्यूअस तो एटा वेरी वेरी इंपोर्टेंट एथु केर वैल्यू मध्ये कोना जाय थे एथु केर वैल्यू करीबा पे क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन रे नेक्स्ट होची डेरिवेटिव्स आर डिफरेंशिएबिलिटी इफ f इज ए रियल फंक्शन c इज ए पॉइंट ऑन इट्स डोमेन c होची तार डोमेन से गोटी पॉइंट द डेरिवेटिव ऑफ f एट c इज डिफाइंड एज माने डेरिवेटिव ऑफ f और डिफरेंशिएबिलिटी ऑफ f एट पॉइंट c इज डिफाइंड एज लिमिट h टेंड्स टू 0 फंक्शन ऑफ c plus h minus function of c divided by h तो जहाँ को हम कौन को थ्रू रिप्रेजेंट को थ्रू d by dx डेरिवेटिव हम लिख ले कौन को d by dx फंक्शन ऑफ x एट द पॉइंट c बोली हमें लिखी दो तो डेरिवेटिव कौन d by dx उच्च डेरिवेटिव उस लिखा जाए डेरिवेटिव ऑफ fx दैट मींस d by dx ऑफ fx तो डेरिवेटिव के दरी इम्पोर्टेंस फॉर्मूला अच्छी तो ये फॉर्मूला गुड़ा को इतने क्वेश्चन के डायरेक्टली आते हैं ये फॉर्मूला कौन प्रथम फॉर्मूला अच्छी डेरिवेटिव को एक्स टू पर एन इज इक्वल टू एन एक्स टू दिवार एन माइनस वन दैट इज मैंने करो जो एक्स टू दिवार फाइव दी तरह डेरिवेटिव पहले कौन हुआ डेरिवेटिव ऑफ एक्स टू दिवार फाइव इज इक्वल टू फाइव एक्स फोर दैट इज एन एक्स टू दिवार एन माइनस वन मैंने अच्छी प्रथम फॉर्मूला सेकंड फॉर्मूला डेरिवेटिव ऑफ ए टू द्वारा एक्स इज इक्वल टू ए एक्स डेरिवेटिव ऑफ ए टू द्वारा एक्स इज इक्वल टू ए एक्स लॉग ए बेस ई देन डेरिवेटिव ऑफ लॉग ई टू द्वारा एक्स दैट इज लॉन एक्स इज इक्वल टू वन बाय एक्स तो ये डिटेल्स फॉर्मूला गुड़ा से मधु अच्छी ये जो ट्राइगोनोमेट्रिक फॉर्मूला के भी अच्छी वेरी वेरी इंपोर्टेंट ट्राइगोनोमेट्रिक फॉर्मूला क्वेश्चन हमर ओएसएसटीटी जो क्वेश्चन टी तैयारी होते हैं ट्राइगोनोमेट्रिक फॉर्मूला में ओएसएसटीटी क्वेश्चन टी तैयारी होते हैं तो सती मैं यहाँ को भली बेची इम्पोर्टेंस दे कि ठीक मन रखते हुए तो प्रथम फॉर्मूला कौन अच्छी डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स इज इक्वल टू कॉस एक्स डेरिवेटिव ऑफ कॉस एक्स इज इक्वल टू माइनस साइन एक्स डेरिवेटिव ऑफ टेन एक्स इज इक्वल टू सेक्स स्क्वायर एक्स डेरिवेटिव ऑफ कॉट एक्स इज इक्वल टू माइनस कॉस स्क्वायर कॉस एक्स स्क्वायर एक्स देन डेरिवेटिव ऑफ sec x इज इक्वल टू sec x इनटू tan x देन डेरिवेटिव ऑफ cosec x इज इक्वल टू माइनस cosec x इनटू cot x तो ये जो फार्मूला अच्छे 11 टी फार्मूला एटा वेरी वेरी इंपोर्टेंट ये फार्मूला जान ले कोना हम डेरिवेटिव्स टू डायरेक्ट क्वेश्चन आते ये फार्मूला अप्लाई करके हम ताको सॉल्व कर पे मैं जदी समय हो पर हम से क्वेश्चन वाला को मध्ये डिस्कशन करबा तो नेक्स्ट के दरे रूल्स अच्छे तार डेरिवेटिव ऑफ सी सी मीन कांस्टेंट माने कांस्टेंट को जेतेले हम डेरिवेटिव को तार वैल्यू केते होना 0 हो कांस्टेंट को डेरिवेटिव को तार वैल्यू 0 है माने डेरिवेटिव ऑफ हम यदि करिबा 5 दैट इज 0 देन कांस्टेंट से यदि से इनफिनिट भी अछि ताले कोन हो कांस्टेंट को बाहर को पले से तार डेरिवेटिव हो नै आ बाकी जो फंक्शन अछि से डेरिवेटिव हेतबो माने कह जो कोन अछि 5x2 अछि तो डेरिवेटिव ऑफ 5x2 हम एते बेले करू कोन हमने कांस्टेंट जो 5 अछि 5 बाहर को पले से आ जो डेरिवेटिव x2 दैट इज 5 * डेरिवेटिव x2 = 2x 2 - 1 = x^1 दैट इज 10x तो यार बदलो हो जाएगा 10x डेरिवेटिव ऑफ x 5x square is equal to 10x सेमती प्लस जो देले कोन प्लस हम यदि नॉर्मल प्लस को जो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी हिसाब रे डेरिवेटिव ऑफ fx प्लस माइनस gx is equal to डेरिवेटिव ऑफ fx प्लस माइनस डेरिवेटिव ऑफ gx तब पे इनटू पाई गुड फॉर्मूला अच्छी कौन ना डेरिवेटिव ऑफ fx * gx is equal to fx * डेरिवेटिव ऑफ gx प्लस gx * डेरिवेटिव ऑफ fx प्रथमे कौन हम या सहित यार डेरिवेटिव को इंटू कर हम ता परे या सहित यार डेरिवेटिव को इंटू कर तो वेरी वेरी इंपोर्टेंट दैट इज क्वाइट डिफरेंस फ्रॉम द अदर फार्मूला दैट इज डिवीजन फार्मूला डिवीजन फार्मूला पे कौन होना डेरिवेटिव ऑफ fx / gx = gx * डेरिवेटिव ऑफ fx स्क्वायर सॉरी dx gx * डेरिवेटिव ऑफ fx - fx * डेरिवेटिव ऑफ gx / gx स्क्वायर
तो ये फॉर्मूला यूज करके हम कौन करते हो ना जो डिवीजन अच्छी डिवीजन रो फॉर्मूला टी कौन है तो प्रथम ओडे इन सिद्धांत में जो प्रथम fx डेरिवेटिव हो जी तासित gx इनटू हो जी माइनस तब पे कौन हो जी ना fx इनटू इनके तासित डेरिवेटिव हो gx इनटू हो जी डिवाइडेड बाय gx रो स्क्वायर हो जी तब पे अच्छी चेन रूल चेन रूल मध्य इंपोर्टेंट चेन रूल को क्वेश्चन आते चेन रूल कौन होता है सेटा मन करे जो गोटे फंक्शन दी fx इज इक्वल टू sin 5x यार जो डेरिवेटिव करवा डेरिवेटिव हम आम जो sin 5x करवा कौन हम sin 5x ले डेरिवेटिव sin x इज इक्वल टू cos x cos 5x हम ता सहित कौन जो 5x अच्छे जो फंक्शन अच्छे यहाँ गोटे फंक्शन अच्छी फंक्शन अफ x अच्छी तो यार पुणी थे डेरिवेटिव हम दैट इज डेरिवेटिव अफ 5x तो वैल्यू कैसे होगा cos 5x इंटू यार वैल्यू 5 तो यहाँ होगा कैसे 5 cos 5x तो यार वैल्यू होगा 5 cos 5x तो यहाँ कौन सी चेन रूल कौन सी चेन रूल तो नेक्स्ट अच्छी टेंजेंट एंड नॉर्मल तो टेंजेंट और नॉर्मल विषय जानवा को कौन मे जो गोटे कर्व देख या कौन प्रथम बुझा मन कर कर्व अच्छी तो टेंजेंट कहले कौन यार गोटे एमती पॉइंट देखा जो पॉइंट गोटे लाइन ड्रॉ कर लाइन टी कौन कर जो पॉइंट टच कर गोटे पार्टिकुला गोटे पॉइंट खाली टच कर जो लाइन टी टेंजेंट तो यार टेंजेंट हो लाइन तो नॉर्मल कहले कौन या को जो परपेंडिकुलर के करके हम लिखिबा जो ये जो लाइन टी फॉर्मेशन हो या को कह दे तार नॉर्मल तो समिति टेंजेंट और नॉर्मल विषय जानिबा पूर्व हम केतिटी बेसिक जिंस जानो पूर्व प्रथम कोन इक्वेशन ऑफ लाइन जोडी कि कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो अछि इक्वेशन ऑफ लाइन का फार्मूला कोन पॉइंट स्लोप फॉर्म कथा हम यदि गुटी पॉइंट दे छि आ यदि तार स्लोप दे छि माने कर से स्लोप की होछि एम तो तार फार्मूला कोन अछि ना वाई माइनस वाई1 इज इक्वल टू एम इनटू एक्स माइनस एक्स1 ଏଇଟା କୋଡ଼ିନେଟ୍ ଜିଓମେଟ୍ରି ଆମେ ଆଗରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ଏଇଟା କେମିତି ହେଉଛି ଇକ୍ୱେସନ୍ କେମିତି ସେଇଟା ଆମେ କୋଡ଼ିନେଟ୍ ଜିଓମେଟ୍ରି ଯେତେବେଳେ ଆସିବ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ନିଶ୍ଚୟ ଯଦି କ'ଣ କରୁଛି ଓରିଜିନ୍ ଥ୍ରୁ ଯାଉଛି ତ କ'ଣ ହେବ ଓରିଜିନ୍ ଥ୍ରୁ ଗଲେ ୱାଇ ୱାନ୍ଟା ଜିରୋ ହୋଇଯିବ ଆଉ ଏକ୍ସଟା ମଧ୍ୟ ଏକ୍ସ ୱାନ୍ଟା ମଧ୍ୟ ଜିରୋ ହୋଇଯିବ ତ ୟାର ଭାଲ୍ୟୁ ହୋଇଯିବ କ'ଣ ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏମ୍ ଏକ୍ସ ଦୁଇଟି ଲାଇନ୍ ଯଦି ତା'ର ଇକ୍ୱାଲ୍ ସ୍ଲୋପ୍ ଅଛି ଏମ୍ ୱାନ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏମ୍ ଟୁ ହୋଇଯିବ ତା'ର ସ୍ଲୋପ୍ କ'ଣ ହୋଇଯିବ ସ୍ଲୋପ୍ ସମାନ ହୋଇଯିବ ଯଦି ସେମାନେ ପାରାଲେଲ୍ ଅଛନ୍ତି ଯଦି ପରପେଣ୍ଡିକୁଲାର ଅଛନ୍ତି କ'ଣ ହେବ ନା ଏମ୍ ୱାନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏମ୍ ଟୁ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଯଦି ପରପେଣ୍ଡିକୁଲାର ଥିଲେ କ'ଣ ହେଉଛି ତା'ର ସ୍ଲୋପ୍କୁ ଆମେ ଯଦି ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିବା ଦୁଇଟି ସ୍ଲୋପ୍କୁ ଛଡ଼ା ହେଇଯିବ ତା'ର ଭାଲ୍ୟୁ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଯଦି ପାରାଲେଲ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ଆକ୍ସିସ୍ ଅଛି ତା'ର ସ୍ଲୋପ୍ ଜିରୋ ହେବ ଯଦି ପାରାଲେଲ୍ ଟୁ ୱାଇ ଆକ୍ସିସ୍ ଅଛି ତା'ର ସ୍ଲୋପ୍ ଇନଫିନିଟି ହେବ ଟୁ କର୍ଭ ଇଣ୍ଟରସେକ୍ଟ ଆଟ୍ ରାଇଟ୍ ଆଙ୍ଗଲ୍ ଆର୍ କଲ୍ଡ ଅର୍ଥୋଗୋନାଲ୍ କର୍ଭସ୍ ଯଦି ଦୁଇଟି କର୍ଭସ୍ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି ପରପେଣ୍ଡିକୁଲାରରେ ସେମାନେ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି ରାଇଟ୍ ଆଙ୍ଗଲ୍ରେ ସେମାନେ ଇଣ୍ଟରସେକ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି ତ ତାହାକୁ କୁହାଯାଏ କ'ଣ ନା ଅର୍ଥୋଗୋନାଲ୍ ଅର୍ଥୋଗୋନାଲ୍ କର୍ଭ ତ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ଟେଞ୍ଜେଣ୍ଟ ପ୍ରଥମେ ଅଛି ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ଟେଞ୍ଜେଣ୍ଟ ମନେ କରୁଛୁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଟେଞ୍ଜେଣ୍ଟ କଟା ହେଇଛି ତା'ର ଯେଉଁ ପଏଣ୍ଟରେ ସେ ଟଚ୍ କରୁଛି ସେ କର୍ଭକୁ ସେଇଟା ହେଉଛି ଏକ୍ସ ଜିରୋ ୱାଇ ଜିରୋ ଆଉ ତା'ର ଭାଲ୍ୟୁ ହେଉଛି ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏଫ୍ ଏକ୍ସ ଏଇଟା ହେଉଛି ସେ ଫଙ୍କସନ୍ ମନେ କରୁଛୁ ଏଇଟା ଏକ୍ସ ଏକ୍ସିସ୍ ଏଇଟା ୱାଇ ଏକ୍ସିସ୍ ତ ସ୍ଲୋପ୍ ଅଫ୍ ଟେଞ୍ଜେଣ୍ଟ ଅଫ୍ କର୍ଭ ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏଫ୍ ଏକ୍ସ ଏଟ୍ ଦି ପଏଣ୍ଟ ଏକ୍ସ ଜିରୋ ୱାଇ ଜିରୋ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ'ଣ ଏଫ୍ ଡ୍ୟାକ୍ସ ଏକ୍ସ ଏକ୍ସ ଜିରୋ ୱାଇ ଜିରୋ ଏଫ୍ ଡ୍ୟାକ୍ସ ଏକ୍ସ ମିନ୍ସ ଡେରିଭେଟିଭ୍ ଅଫ୍ ଏଫ୍ ଏକ୍ସ ଡେରିଭେଟିଭ୍ ଅଫ୍ ଏଫ୍ ଏକ୍ସ ଏଟ୍ ଦି ପଏଣ୍ଟ ଏକ୍ସ ଜିରୋ ୱାଇ ଜିରୋ ତା'ର ଯେଉଁ ଭାଲ୍ୟୁଟା ଆମେ ଯେଉଁ ଇକ୍ୱେସନ୍ କହୁଛୁ ଟେଞ୍ଜେଣ୍ଟ ତା'ର ଭାଲ୍ୟୁ କ'ଣ ହେବ ୱାଇ ମାଇନସ୍ ୱାଇ ଜିରୋ ଏଫ୍ ଡ୍ୟାକ୍ସ ଏକ୍ସ ଜି ଏକ୍ସ ନଟ୍ ମାଇନସ୍ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଏକ୍ସ ନଟ୍ ତ ଏଇଟା କେଉଁଠି ଆସିଲା ଏଇଟା କେଉଁଠି ଆସିଲା ଯେଉଁ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ଲାଇନ୍ କଥା କହୁଛି ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ଲାଇନ୍ର ଏଇଟା ଫର୍ମେସନ୍ ହେଇଛି ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ସ୍ଲୋପ୍ ତା'ର ଏମ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ'ଣ ଡେରିଭେଟିଭ୍ ଏଫ୍ ଏକ୍ସ ଏଟ୍ ଦି ପଏଣ୍ଟ ଏକ୍ସ ଜିରୋ ୱାଇ ଜିରୋ କେଉଁ ପଏଣ୍ଟରେ ଏଇ ପଏଣ୍ଟରେ ତ ଯେହେତୁ ଏଇ ପଏଣ୍ଟ ଦେଇକି ଏ ଲାଇନ୍ଟି ପାସ୍ କରିଛି ତ ପ୍ରଥମେ ଲାଇନ୍ର ଇକ୍ୱେସନ୍ କରିକି ଏ ଲାଇନ୍ ଯେଉଁ ଅଛି ଏ ପଏଣ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଲାଇନ୍ରେ ଯେହେତୁ ଅଛି ଏ ଲାଇନ୍ର ଇକ୍ୱେସନ୍ ସାଟିସ୍ଫାଏ କଲେ ସେ ଜାଗାରେ ପୁଣି ତା'ର ଭାଲ୍ୟୁଟି ବାହାରିଯିବ ତ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ଟେଞ୍ଜେଣ୍ଟର ଫର୍ମୁଲା ହେଉଛି ଏଇଟା ହେଉଛି ଇକ୍ୱେସନ୍ ଅଫ୍ ଟେଞ୍ଜେଣ୍ଟ
तो क्वेश्चन में इसको फाइंड द स्लोप एंड इक्वेशन ऑफ टेंजेंट टू द कर्व y is equal to x cube minus x at x is equal to 2. तो प्रथम में कौन करेगा तो बोलो बता रहे जो स्लोप होती है स्लोप करेगा तो बोलो स्लोप इज इक्वल टू f dex x. तो इक्वेशन कौन देखी इक्वेशन देखी x cube minus x that is so slope is equal to dy by dx is equal to 3x square minus 1 तारो derivative चो derivative गला परे को पॉइंट रे x is equal to 2 इथे देखी x is equal to 2 so derivative of y and x is equal to 2 is equal to 3 into 2 to the power square is equal to 12 that is 12 minus 1 is equal to 11 तो तारो slope गला 11 m is equal to 11 तो from equation of टेंजेंट हम इक्वेशन ऑफ टेंजेंट एबिलिटी दे पुट करले कोन हो y - y0 y0 रो वैल्यू होची y0 रो वैल्यू होची कि y0 रो वैल्यू एठी दे छी 6 y0 रो वैल्यू दे छी 6 y - 6 = 11 - x - 2 सो so, y - 6 = 11 x - 22 दैट इज 11 x - y - 16 = 0 दैट इज इक्वेशन ऑफ टेंजेंट आप रोची इक्वेशन ऑफ नॉर्मल नॉर्मल को नॉर्मल मध्ये सही पॉइंट देखि पास करके जाइछि किंतु तार जो हमें देखिबा समान परपेंडिकुलर आछि 90 डिग्री फॉर्मेशन को छथि दैट मींस स्लोप आर 90 डिग्री तो स्लोप केते होछि 90 डिग्री होछि सो सही इक्वेशन रे आसीबो कोन ना हमें जानि छि जेमिति m1 m2 -1 जेतेले परपेंडिकुलर हले कोन होय सेटा -1 होय सो m2 -1 / n दैट इज 1 by m रबेलो के थे m रबेलो ची derivative आगे थे that is f of x so minus 1 by f dex x naught तो यही बेलो कोन आसीबो मुझे जो slope रही question टी आसीबो slope रही question कोन आयो था तो m2 जागे रहा हमें कोन पूट करीबा y minus y0 1 by f dex x naught x minus x0 एटा होची इक्वेशन ऑफ नॉर्मल तो क्षेत्र जेमिति स्लोप काढते एथिले स्लोप काढके डिवाइडेड बाय यदि हम माइनस 1 डिवाइडेड बाय सेट की यदि को देबा तारो ब्यूटी भारी छु देन छि इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग फंक्शन तो इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शन को बुझवा में देउटी इक्वेशन नबा प्रथम इक्वेशन जो छि कोन ना fx = x + 3 आउट होची - x + 3 तो यार ग्राफ जो दिया हमें काटेगा जब तक x रो वैल्यू इंक्रीज हो fx रो वैल्यू मतलब इंक्रीज है ये जो बता था आपको ग्राफ यदि टाइम बता ले यार वैल्यू ग्राफ का एमटी आस हुआ किंतु ए जो इक्वेशन टी अच्छी ए क्वेश्चन आओ करो जब तक x रो वैल्यू इंक्रीज करे कि जो बात आर वैल्यू टी कौन है जो fx रो वैल्यू डिक्रीज करे भी अच्छा होता तार वैल्यू एमटी आस हुआ तो जो जगह कौन है x रो वैल्यू इंक्रीज करे y रो वैल्यू मध्य इंक्रीज हो छी माने तार फंक्शन रो वैल्यू मध्य इंक्रीज हो छी ताको को आ जाए इंक्रीजिंग फंक्शन और जो जगह कौन को छी हम यदि x रो वैल्यू को इंक्रीज कर छी ताले तार फंक्शन रो वैल्यू और y रो वैल्यू डिक्रीज कर छी ताले ताको हम को अपन ना डिक्रीजिंग फंक्शन एडा हो छी यार बेसिक बेसिक कांसेप्ट और बेसिक इक्वेशन बेसिक डेफिनेशन तो नेक्स्ट हम यदि देखिबा ए केस रे कहिला एडा इंक्रीज कर छी कि डिक्रीज कर छी काहे कि एडा लीनियर फंक्शन माने गोटी वेरिएबल खाली होछ सेति बे से जणा पड़ियो छ माने देखि कि कोडा इंक्रीज कर छी कोडा डिक्रीज कर छी तो जते बे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जे मिति कि sin x sin x बोली जदि हम देखबा 0 रो से पाय पर्यंत कोन करता रो कर्व टा एमति आसो 0 रो पाय पर्यंत से कोन को छी इंक्रीज कर छी 0 रो पाय पर्यंत से इंक्रीज कर छी 0 रो पाय टू पर्यंत इंक्रीज कर छी पाय टू रो डिक्रीज कर छी पाय रो 3 पाई बाय 2 पर्यंत डिक्रीज कर छी पुनी इंक्रीज छी तो हमें को इंक्रीजिंग मध्ये कहि परबा ने कि डिक्रीजिंग मध्ये कहि परबा ने को हम कोन कहबा नाइ नेदर डे इंक्रीजिंग नॉर डिक्रीज तो या को कौन इंटरवल रे हम इंक्रीज कहबा तो या को डिफाइन करबा पई कोन से या को डिफाइन करबा पई इंटरवल रे यूज करा जाए तो या को हम को कहि परबा इंटरवल 0 रु पाई बाय 2 इंटरवल ये कोन को छी इंक्रीज कर छी और पाई बाय 2 रु पाई इंटरवल से कोन को छी डिक्रीज कर छी तो जे कोन से फंक्शन को इंक्रीज हो छी कि डिक्रीज हो छी ता को डिफाइन करियो पर हमको कोन दरकार गोटी इंटरवल दरकार गोटी इंटरवल दरकार से इंटरवल भीतर हम ता को डिफाइन करियो से इंक्रीजिंग हो छी ना डिक्रीजिंग हो छी तो इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग
জানিবা হলে কম করবা, প্রথমে তার স্লোপ করবাকে পড়বে, স্লোপ অফ ট্যাঞ্জেন্ট, ইফ দি স্লোপ অফ ট্যাঞ্জেন্ট ইজ গ্রেটার দেন জিরো, যদি তার ভ্যালু গ্রেটার দেন জিরো হচ্ছে, আর স্লোপ অফ ট্যাঞ্জেন্ট কেমিটি করা হচ্ছে না এফডেক্স এক্স হিসাবে করা হচ্ছে, তো সেটা যদি গ্রেটার দেন জিরো হচ্ছে তাহলে সেটা কোণ হবে ইনক্রিজিং হব। এরপরে যদি বলে কোনো আমি স্লোপ করি আর ট্যাঞ্জেন্ট করলে এই জায়গায় আসবে, তো যদি গ্রেটার দেন জিরো হচ্ছে সেটা ইনক্রিজিং হব, যদি স্মলার দেন জিরো হচ্ছে তাহলে সেটা ডিক্রিজিং হব, আর যদি ইকুয়াল টু জিরো হচ্ছে সেটা নেদার ইনক্রিজিং নট ডিক্রিজিং হব। তো সেমিতি ইনক্রিজিং ফাংশন পাই কারণ আছে, ইনক্রিজিং ফাংশন পাই কন্ডিশন কোন এফ অফ এক্স ইজ গ্রেটার দেন অর ইকুয়ালস টু জিরো, সে গ্রেটার দেন অর ইকুয়ালস টু জিরো হইতেব, মানে জিরো রু সহিত সমান হয়ে পারে কিন্তু তাহলে যদি ইনক্রিজিং তা বেশি হয় তাহলে তাকে আমি ইনক্রিজিং ফাংশন কহবা, স্ট্রিক্টলি ইনক্রিজিং কাহ কহবা যদি তার ভ্যালু জিরো সহ ইকুয়াল হয়ে নথিব কিন্তু তাহলে সবগুলো অধিকা হয়ে থাকবে, জিরো সহ সে মিশি নথিব, তো জিরো যদি অ্যাড হলে তাহলে ইনক্রিজিং কুযাব, কিন্তু জিরো কু ছাড়িকি তার ভ্যালু গ্রেটর দেন যদি জিরো হল তাহলে তাকে আমি কহবা কোণ না সেটা স্ট্রিক্টলি ইনক্রিজিং, তো ডিক্রিজিং সেমিতি কোণ এফডক্স এক্স যদি স্মলার দেন ইকুয়াল টু জিরো হচ্ছে তাহলে আমি ডিক্রিজিং ফাংশন কহবা, আর যদি স্মলার দেন জিরো হচ্ছে তাহলে কহবা আমি স্ট্রিক্টলি ডিক্রিজিং ফাংশন, আর যদি এফডক্স এক্স যদি জিরো সহ সমান হচ্ছে তাহলে তাকে কহবা আমি নাইদার ডিক্রিজিং নর ইনক্রিজিং, আর নর নাইদার ইনক্রিজিং নর ডিক্রিজিং, যেটাকে আমি সাইন এক্স কথা দেখুলি, তো ইয়াকে কুয়া যায় কোণ না ইনক্রিজিং আর ডিক্রিজিং ফাংশন, কোশ্চেনে আসে কোণ না এটা ইনক্রিজিং না ডিক্রিজিং সেটা ডিফাইন কর কালকুলেট কর, তার ভ্যালু কেউ কেউ রেঞ্জে কেউ কেউ ইন্টরভাল সেটা ইনক্রিজিং হচ্ছে ডিক্রিজিং হচ্ছে তা সেটা কাড়িভাবে মধ্যে কোশ্চেন আসিথায়, সেটা আমি গোটে পার্টিকুলার ভিডিওরে আমি তার কোশ্চেন বিষয়ে ডিসকশন করিবা। তো নেক্সট দেখিবা গোটে কোশ্চেন কোণ হচ্ছে টাইপ ওয়ান কেমিতি কোশ্চেন আসে, তো ফাংশন এফএক্স ইজ ইকুয়াল টু কস এক্স ইজ স্ট্রিক্টলি ডিক্রিজিং আর স্ট্রিক্টলি ইনক্রিজিং, তো এফএক্স ভ্যালু দিয়েছি এফএক্স গোটে ফাংশন দিয়েছি তার ভ্যালু কোণ করছি সে স্ট্রিক্টলি ইনক্রিজিং না ডিক্রিজিং কাড়িবা পাই দিয়েছি, আমি দেখিবা এর ভ্যালু হচ্ছে জিরো টু পাই কোণ হচ্ছে ওপেন ইন্টারভাল দ্যাট মিন্স নট জিরো আউ পায়কু ছাড়ি দেই জিরো পায় ভিতরে যেতে হচ্ছে সেইপাই তার ভ্যালু কেতে হচ্ছে ইনক্রিজিং হচ্ছে না ডিক্রিজিং হচ্ছে, যদি ক্লোজ ইন্টারভাল আছে কোণ জিরো কো পায়কু মধ্যে অ্যাড করবা, কিন্তু এটা ওপেন ইন্টারভাল আছে জিরো কো পায়কু অ্যাড করবা না, খালি তার ভিতরে ডাটা যা সব হচ্ছে জিরো পায় মধ্যে যেত কি ভ্যালু হচ্ছে সব আমি দেখিবা, তো আমি দেখি জানিছি এফডেক্স এক্স তার ভ্যালু পাই কোণ করবাকে পুরো স্লোপ করিবাকে পড়িবা, স্লোপ করিলে এফডেক্স এক্স দ্যাট ইজ ডেরিভেটিভ অফ এক্স দ্যাট ইজ কস এক্স, ডেরিভেটিভ অফ কস এক্স ইজ ইকুয়াল টু মাইনাস সাইন এক্স, তো মাইনাস সাইন এক্স, তো মাইনাস সাইন এক্সের ভ্যালু যদি দেখিবা মাইনাস সাইন এক্স সাইন জিরো ইজ ইকুয়াল টু জিরো সাইন পায় ইজ ইকুয়াল টু ওয়ান, তো জিরো রু ওয়ান হচ্ছে জিরো রু ওয়ান ভিতরে হচ্ছে, তো এটা কোণ বলে স্ট্রিক্টলি ইনক্রিজিং হবে না ডিক্রিজ হবো, জিরো ওয়ান ভিতরে ইনক্রিজিং হচ্ছে আগে কোণ হচ্ছে গোটে মাইনাস হচ্ছে, মাইনাস হচ্ছে তার অপোজিট দ্যাট ইজ ডিক্রিজিং, তো স্ট্রিক্টলি ডিক্রিজিং স্ট্রিক্টলি কাহিঁকি কাহিঁকি না ওপেন ইন্টারভাল আছে, যদি ক্লোজ ইন্টারভাল থাকে তাহলে এটা কোণ হইতে না খালি ডিক্রিজিং হইথান্তা, আর গোটে কোশ্চেন হচ্ছে কোণ তার ইন্টারভাল কাড়িবা দিয়েছি না এফএক্স ইজ ইকুয়াল টু এক্স স্কোয়ার মাইনাস ফোর এক্স প্লাস সিক্স, তো সেটা স্ট্রিক্টলি ইনক্রিজিং কো ইন্টারভাল হব আর স্ট্রিক্টলি ডিক্রিজিং কো ইন্টারভাল হব সেটা কাড়িবা কোশ্চেন আছে, তো প্রথমে কাড়িবা কোণ করবা আমি তার স্লোপ কাড়িবা দ্যাট ইজ এফ অফ এক্স এফডেক্স এক্স ইজ ইকুয়াল টু জিরো নেবা, প্রথমে কোণ করবা এফডেক্স এক্স ইজ ইকুয়াল টু জিরো, তো এফডেক্স এক্স ইজ ইকুয়াল টু জিরো নেলে কোণ হবো এক্স স্কোয়ার ডেরিভেটিভ আমি দেখবা এফ এফ ডেরিভেটিভ করবা কাহার এক্স স্কোয়ার মাইনাস ফোর এক্স প্লাস সিক্স র ডেরিভেটিভ করলে তার ভ্যালু আসব কেতে টু এক্স মাইনাস ফোর, ইয়ার ভ্যালুকে আমি জিরো সহ সমান করে দেওয়া বলে আমি সেদিন কোণ করব এক্স র ভ্যালুটা পাই যাব, এক্স র ভ্যালু কেতে আসব এক্স র ভ্যালু কেতে আসব এক্স র ভ্যালু আসিব টু, তো সেই টু কু আমি কোণ করবা অ্যালোকেট করবা, এই টু পয়েন্ট কু কোণ করছে ক্রিটিক্যাল পয়েন্ট, ইয়ার লেফট হ্যান্ড সাইড আর রাইট হ্যান্ড সাইড কু গেলে ভ্যালুটা চেঞ্জ হয়ে যায়, যেহেতু ইয়াকে কুহছি ক্রিটিক্যাল পয়েন্ট, তো এই ক্রিটিক্যাল পয়েন্ট কু আমি কোণ নম্বর লাইনে রিপ্রেজেন্ট করবা, আর তার এপটে যাহার ভ্যালু আছে মানে এপটে কি হচ্ছে মাইনাস ইনফিনিটি টু টু, এই ইন্টারভাল কোণ হবে স্ট্রিক্টলি ইনক্রিজিং হব, আর টু টু ইনফিনিটি এই ইন্টারভাল কোণ হবে স্ট্রিক্টলি ডিক্রিজিং হবো।